सेलमोर कंपनी का तैयार करदा एवा इंजेक्शन न सिर्फ परिंदों और दीगर लाइफस्टॉक के अजसाम में ज़रूरी अमाइनो एसिड्स, मिनरल्स और अहम विटामिन्स की कमी को पूरा करवाने के लिए इस्तेमाल करवाया जाता है, बल्कि जानदारों की खुराक में नमकियात और हरारत की कमी की वजह से लाहक होने वाली कमजोरी, स्ट्रेस, दबाव और बीमारियों से बचाव इलाज के लिए भी बहुत मुफीद है। गाय भैंस के लिए 0.3 मिलीलीटर से लेकर 0.5 मिलीलीटर एवा इंजेक्शन फी 5 किलोग्राम जिस्मानी वजन के हिसाब से लगाएं। मुर्गियों के लिए 1 सीसी एवा इंजेक्शन फी 5 किलोग्राम जिस्मानी वजन के हिसाब से टीका लगेगा। यानी परिंदे का जिस्मानी वजन 1 किलोग्राम के लगभग है तो 0.2 सीसी टीका नस में या जेरे जिल्द या पट्टू में लगाएं। भेड़ बकरियों के लिए 1 ml से लेकर 1.5 सीसी फी 5 केजी जिस्मानी वजन, जबकि बिल्ली कुत्ते के लिए 1.5 से लेकर 2 मिलीलीटर एवा इंजेक्शन फी 5 किलोग्राम जिस्मानी वजन के हिसाब से लगाएं। लगातार 3 दिनों तक रोजाना एक टीका लगाकर कोर्स मुकम्मल करें।